रुको रुको, क्या हुआ जब मिस्टर बीस ने रेस कराई दुनिया के सबसे तेज जानवर चीता से, दुनिया के सबसे तेज कार फॉर्मूला F1 कार से? क्या लगता है कौन जीतेगा रेस में? Find out. और ये रेस शुरू हो चुकी है। दोनों तेजी से जा रहे हैं। The car just flew past the cheetah. वो नहीं, चीता हार चुका है फॉर्मूला F1 कार से।